क्या आप जानते हैं ये मेटल की चीजों पर कलर करने का सबसे आसान तरीका है। जहाँ ब्रश से पेंट करने में घंटों का समय लगता है, वहीं इस तकनीक से ये काम कुछ सेकंडों में ही हो जाता है। इसमें सबसे पहले एक बड़े से टैंक में कलर को भरकर रखा जाता है और इस कलर को लगातार गर्म किया जाता है क्योंकि ये अच्छे से मेटल पर चिपक जाए। अब जिस भी चीज पर आपको कलर करना है उसको इस कलर में डुबोकर अच्छे से हिलाया जाता है, जिससे ये रंग मेटल के सभी हिस्सों पर अच्छे से चिपक जाता है। और तो और ये देखिए दोस्तों, चाइना के लोग चावल से कागज बनाने का काम करते हैं। ये चाइना की सालों पुरानी तकनीक है जिसमें 50 लोग एक साथ पेपर को बनाने का काम करते हैं। इसको बनाने के लिए सबसे पहले चावल के लिक्विड को एक बड़े से बर्तन में डालते हैं। उसके बाद एक लकड़ी के बोर्ड को तब तक इस लिक्विड में हिलाते हैं जब तक कि इस पर एक पतली लेयर बनकर तैयार ना हो जाए। बाद में इस पेपर को निकालकर सुखा दिया जाता है।